किसान के पास एक बहुत बड़ी मुर्गी थी। एक दिन उसने घड़े के आकार का विशाल अंडा दिया। किसान ने सोचा कि इसे बाजार में बेचकर वो अमीर बन जाएगा। वो बड़ी मुश्किल से अंडे को अपनी बैलगाड़ी में लादकर शहर की ओर चल पड़ा। अभी वो रास्ते में ही था कि अंडा जोर जोर से हिलने लगा। अचानक कड़क की आवाज आई और अंडा टूट गया। उसमें से कोई साधारण चूजा नहीं, बल्कि शुतुरमुर्ग जैसा एक विशाल और ताकतवर पक्षी निकला। वो पक्षी इतना तेज था कि किसान ने उसे अपनी बैलगाड़ी में जोत लिया। फिर मुर्गी रोने लगी, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।